हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ डॉक्टर नमिता। फ्रेंड्स, आज आप सभी से मैं बात करूँगी नॉक्टर्नल कफ को ठीक करने के लिए टॉप मोस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन। तो दोस्तों, नॉक्टर्नल कफ का मतलब होता है रात में आने वाली खांसी। इसमें पेशेंट को पूरे दिन खांसी नहीं आती है, लेकिन पेशेंट जैसे ही रात में बिस्तर पे लेटता है, सोने से पहले उसको खांसी आने लग जाती है। तो दोस्तों, इस कंडीशन को ठीक करने के लिए होम्योपैथी में बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होती है। तो दोस्तों, इस मेडिसिन का नाम है कोनियम मैक। दोस्तों, कोनियम में बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होती है, रात में आने वाली खांसी की समस्या को पूरी तरीके से ठीक कर देती है। तो दोस्तों, इसको लेना कैसे है? तो दोस्तों, कोनियम मैक आपको 30 पोटेंसी में लेनी है। कोनियम 30 की 2-2 बूंद को आपको दिन में 3 से 4 बार आप 1 से 2 हफ्ते तक लीजिए। डेफिनेटली आपको नाइट कफ में बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। दोस्तों,